तो फ्रेंड्स हमारा कंट्रोलर एकदम रेडी हो गया है। हमारे कंट्रोलर में हमारा इसका CPU ख़राब हो गया था, तो हमारे पास दूसरा कंट्रोलर था सेम, हमने इसका CPU चेंज कर दिया, तो ये कंट्रोलर हमारा एकदम ओके हो गया। तो दोस्तों ऐसे वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और मेरा हौसला बढ़ाइए। थैंक्स फॉर वॉच।